प्रोग्राम हेल्थ और हम में हम बात करेंगे स्नोरिंग एंड इंसोम्निया के ताल्लुक से और जानेंगे इसके कॉजेस एंड इफेक्टिव सॉल्यूशंस के बारे में। इस टॉपिक पर बात करने के लिए हमारे साथ होंगी स्लीप थेरेप्यूटिक्स एडवांस सेंटर फॉर स्लीप मेडिसिन की इंटरवेंशनल पल्मोनोलॉजिस्ट एंड स्लीप स्पेशलिस्ट डॉक्टर हर्षिनी एराबेल्ली। हेल्थ और हम लाइव बरोज़ जुमा दोपहर 2:30 बजे सिर्फ मुनसिफ टीवी पर।